हेलो किड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल किड्स कनेक्शन विद अर्चना। पिछली वीडियो मैंने आपको साउंड ऑफ वॉवेल ए ई बताया। अभी मैं आपको आई ओ यू के साउंड बच्चों को कैसे सिखाएं ये बताने वाली हूँ। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सो लेट्स स्टार्ट वीडियो। साउंड ऑफ वॉवेल आई के फोनिक साउंड में कैसे बोलेंगे? ई। इसके साउंड क्या होंगे? ई। जैसे पिन, टिन, विन, बिन, सिन, सिट, पिट, हिट, किट, फिट, जिप, सिप, हिप, लिप, डिप। इसमें आपको ई साउंड बच्चे को बताना है, कैसे बोलना है आपको साथ में रीड करके इसको सिखाना है। साउंड ऑफ वॉवेल ओ में इसका साउंड क्या होता है? औ। जैसे डॉग, लॉग, हॉग, काउ, नाउ, हाउ, टॉप, पॉप, हॉप। आपने देखा इसमें ओ साउंड निकल रहा है, तो आपको भी ऐसे बच्चे को रीड करके साथ में बताना है। साउंड ऑफ वॉवेल यू, इसका साउंड क्या है? अ। जैसे जग, मग, डग, हग, फन, शन, गन, रन, हट, नट, कट, बट। इसमें आपका साउंड क्या है? अ निकल रहा है। साउंड ऑफ वॉवेल यू का साउंड अ, बीच में आपको अ आएगा। ठीक है, तो आप बच्चे को इसको भी प्रोनाउंस करके बताइए। इसको मैं आपको एक बार फिर से क्लियर कर दूं। फोनिक साउंड ऑफ वॉवेल ए ई आई ओ यू के साउंड कैसे निकलेंगे? ए का ए, ई का ए, आई का ई, ओ का औ, यू के अ। साउंड ऑफ वॉवेल्स वर्ड्स कंप्लीट होने के बाद आप बच्चे को कुछ इस टाइप के वर्कशीट देकर बच्चे का प्रैक्टिस और अच्छा करा सकते हैं। जैसे फिल द वॉवेल्स ए एंड ई, तो आपको इसमें फिल करना है। कैसे? जैसे आपने अगर ए और ई को अच्छे से कंप्लीट कर लिया है पढ़ के, तो इसमें आपको फिल करना है। जैसे सी टी, तो आपको इसमें क्या भरना है? ए, सी ए टी, कैट, आर ए टी, रैट, एच एन है, तो इसमें क्या हो जाएगा? एच ई एन, हैन, टी ई एन, टेन, बी ए टी, बैट, एफ ए एन, फैन, पी ई टी, पेट, एन ई टी, नेट। इसी तरह आपको आई यू एंड ओ के वॉवेल्स को ऐसे फील करके आप बच्चे को अपने एक्सरसाइज करा सकते हैं। सो साउंड ऑफ वॉवेल्स वर्ड्स के फोनिक साउंड जो भी हैं, आप उन्हें बच्चे को एक एक करके क्लियर कराएं और उन्हें साथ में बोल बोल के प्रैक्टिस कराएं, तो ताकि आपका बच्चा जल्दी से इसको सीख पाए और लिख पाए और बोल भी पाए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग।